નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મિત્રો આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર ધોરણ સાત વિષય હિન્દી સત્ર બે નો પાઠ પહેલો છે બેટી ની વાત કરવાના છીએ તો મિત્રો અહીંયા સ્વાધ્ય પોથી ભાગ ચાર હિન્દી વિષય સત્ર બે નો પેલો પાઠ છે બેટી એનો આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોવાના છીએ મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડીયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ ઉપર ધોરણ સાતના સ્વધ્યન પોથીના ભાગ નંબર ચારના દરેક વિષયના દરેક પાઠના સોલ્યુશન મૂકેલા છે જે તમને મારી યુટ્યુબ ચેનલના પ્લેલિસ્ટમાંથી મળી જશે આ ઉપરાંત મિત્રો તમારે આ દરેક પાઠની પીડીએફ જોઈતી હોય તો આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી એપ્લિકેશન શાળા શિક્ષકની લિંક આપેલી છે ત્યાંથી તમે આ એપ્લિકેશન શાળા શિક્ષક ડાઉનલોડ કરી અને આ દરેક પાઠની પીડીએફ જોઈ શકો છો તો મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પોથી ભાગ નંબર ચાર સત્ર બેનો પહેલો પાઠ બેટી તો આ રીતના પ્રશ્ન છે પ્રશ્ન એક સહી કે સામને બોક્સ મે રાઈટ કાર નિશાન કીજીએ तो पहलू दूसरों का सहारा बनने के लिए बेटी क्या करेगी तो धरती पर चमकेगी अपने गांव चलकर बेटी क्या करेगी दुनिया को देखेंगी त्यार पी तीजू तितली बनकर बेटी क्या करेगी हवा को चुमेगी चौथु तारा बनने का मतलब क्या होता है श्रेष्ठ बनना तार पी पांचमु हवा को चुनने का अर्थ है मंजिल को पाना छठ अपने पांव चलने का अर्थ है आत्मनिर्भर बनना सातवू में कुसुम के लिए कौन सा प्रयुक्त शब्द प्रयुक्त किया गया है फूल विलोपन शब्द की गलत जोड़ है फूल कुसुम नव मुंह आकाश के लिए काव्य में कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया है गगन त्यार पे प्रश्न बे प्रश्नों के उत्तर सोचकर लिखिए। पहलू आप पढ़ना लिखना क्यों चाहते हैं? हम पढ़ लिख कर ही जीवन में आगे बढ़ सकते हैं कुछ हासिल कर सकते हैं हम अपने हम अपना अपने कुटुंब का और अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं आत्मनिर्भर बनने के लिए आप क्या करौंगे? हम मेहनत और परिश्रम करेंगे नए नए कौशल सीखेंगे समय का सही उपयोग करेंगे अपनी जिम्मेदारियां खुद निभाएंगे गलतियों से सीखकर आगे बढ़ेंगे आत्मविश्वास बनाए रखेंगे त्रीजु आप बड़े होकर अपने परिवार की उन्नति के लिए क्या क्या करेंगे अच्छी पढ़ाई करेंगे माता पिता की जिम्मेदारियां बांटूंगा घर में प्रेम सम्मान और एकता रखेंगे आर्थिक रूप से मदद करेंगे स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे और जरूरत पड़ने पर परिवार को हर प्रकार का सहयोग करेंगे चौथों बेटी की तरह आप किसी का सहारा बनने के लिए क्या क्या करेंगे बेटी की तरह हम भी किसी का सहारा बनने के लिए अच्छी शिक्षा प्राप्त करेंगे समाज एवं देश की उन्नति के लिए अधिक योगदान देंगे और जरूरतमंदों की सहाय करेंगे पांचवी आप अपनी मंजिल पाने के लिए क्या क्या करोगे बहु, बहुत मेहनत और परिश्रम करेंगे आयोजनबद्ध कार्य करेंगे अच्छी शिक्षा प्राप्त करेंगे समय का सदुपयोग करेंगे प्रेरणा और आत्मविश्वास बनाए रखेंगे आप इस कविता के लिए एक जमीदार शीर्षक समझाइए साथ में यह भी बताइए कि आपने ये शीर्षक क्यों रखा मैं इस कविता को स्वाभिमानी बेटी शीर्षक दूंगी क्योंकि इस कविता में बेटी को स्वाभिमान और स्वनिर्भरता की बात की गई है साथ इस कविता की कौन सी पंक्ति आपको सबसे अच्छी लगी क्यों गगन पे चमे चमके चंदा और मैं धरती पे चमकूंगी धरती पर चमकूंगी मैं उजियाला करूंगी त्यार पी प्रश्न तरह शब्द को उदाहरण के अनुसार उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाइए शब्द आदर माता पिता चाहिए का हमें करना करना हमें माता पिता का आदर करना चाहिए। तो पहलू थे जवाब बालक को नरेंद्र ने जब कर खींच लिया बीजू देश के नीति नियमों का पालन करना चाहिए त्रीजू मेहनत करने से हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं चौथो तितली का रूपरंग बड़ा मनोहर होता है पांचवों प्रार्थना करने से हमें प्रार्थना करने से मन शांत रहता है वेदांत पढ़ने में काफी तेज है मिर्च मिर्च का स्वाद तीखा होता है प्रश्न चार उदाहरण के अनुसार विलोपन शब्द का वाक्य में प्रयोग कीजिए धरती आकाश धरती पर हरियाली छा गई आकाश में तारे चमक रहे सुंदर असुंदर फूल सुंदर है पृथ्वी पर कुछ भी असुंदर नहीं है मेहनती कामचोर विजय मेहनती है जयदेव कामचोर है ईमानदार बेईमान हमें ईमानदार बनना चाहिए बेईमानी से कमाया पैसा नहीं टिकता सुगंध बदबू मुझे गुलाब की सुगंध पसंद है नाली से गंदी बदबू आती है स्वस्थ अस्वस्थ योगा से हमें स्वस्थ रहते हैं बाहर की चीजों खाने से शरीर अस्वस्थ बनता है काला सफेद कौवा काला है गाय सफेद है नकली असली साथ में, नकली असली उसने नकली मुझे लगाई है उसकी असली हीरा कीमती होता है आठ मुँह भलाई बुराई हमें सबकी भलाई करनी चाहिए हमें किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए भीतर बाहर अपनी भीतर के भगवान को देखा देखो अपनी भीतर के भगवान को देखो बाहर से कई लोग आए हैं, पाना खोना सबको कामयाबी कामयाबी पानी है मेरी पेन खो गई है प्रश्न पांच दिए गए वाक्यों का वचन परिवर्तन कीजिए मुझे किताब चाहिए मुझे किताबें चाहिए तो बीजू लड़कियों की आंखें सुंदर है लड़की की आंखें सुंदर है त्रीजु मैं कोई वस्तु खरीदना नहीं चाहता हूँ हमें कोई वस्तु खरीदना नहीं चाहते है चौथ आप बाजार से अच्छी गुड़िया लाए हैं। तुम बाजार से अच्छी गुड़िया लाए हो पांचवू रात को तारा निकलता है रात को तारे निकलते हैं छठू हमारे पास फूलों की टोकरी है मेरे पास फूल की टोकरी है सातवू वह घूमने जा रहा है वह घूमने जा रहे है प्रश्न छ उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए तोता तोते तोता उड़ रहा है तोते उड़ रहे हैं तो आ रीतना हाथी, हाथी, हाथी है हाथियों का झुंड जा रहा है लड़का लड़के लड़का पढ़ रहा है लड़के पढ़ रहे है आंख आंखें मेरी आंख बंद है मेरी आंखें बंद है वस्तु वस्तु ये मेरे पास एक वस्तु है मेरे पास बहुत सारी वस्तु हैं। फूल बगीचे में फूल खिलता खिला है बगीचे में कई सारे फूल खिले हैं महिला जा रही है महिला ये जा रही है त्यार प्रश्न सात નિમ્ન લિખિત વાક્યો મેં ગુણવાચક વિશેષણ છાટકર કોષ્ટિયે તો પેલું છે રાવણ જ્ઞાની થા તમે જ્ઞાની વિશેષણ ચોથું ગુજરાત સમાચાર દૈનિક અખબાર હે તો દૈનિક છે એ વિશેષણ તો પેલામાં ભલા બીજામાં લાલ ત્રીજામાં જ્ઞાની અને દૈનિક ફૂલ સુગંધિત હે પાંચમું છે એમાં સુગંધિત વિશેષણ છઠ્ઠું ય મદ્રાસી વાનગી હૈ તો મદ્રાસી વિશેષણ સાતમું વ આદમી લંબા હે તો લંબા વિશેષણ આઠમું ય ચીકના પદાર્થ હે તો ચીકના વિશેષણ નવમું નિમકા દાતુન કડવા હે તો કડવા વિશેષણ દસમું પૂર્વ દિશા હવા ચલ રહી તો પૂર્વ છે એ વિશેષણ અગિયારમું આપ કમજોર લગ રહે તો કમજોર છે એ વિશેષણ निम्नलिखित विशेषणों का गुणवाचक विशेषण निश्चित संख्या विशेषण और अनिश्चित संख्या विशेषण में वर्गीकरण करके वाक्य में प्रयोग कीजिए चतुर ढाई कुछ मीठा दोनों थोड़ा सा तो गुणवाचक विशेषण चतुर मीठा एक चतुर आदमी था मुझे मीठा खाना पसंद है निश्चित संख्यावाचक विशेषण ढाई अने दोनों मैं ढाई किलो शक्कर लाया हम दोनों खेलने गए तीजु अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कुछ थोड़ा मैं कुछ दिन बाद आऊंगी बीजु मुझे थोड़ा सा नमक चाहिए त्यार पछी प्रश्न नौ दिए गए शब्दों के पहले और बाद में आने वाला शब्द कोश में ढूंढ लिखिए ष्ट कोण दरवाजा थर्मस खरगोश ईद पी सहारा धरती दुनिया गगन उजियाला हल नल धनुष घर उज तो आ रीतना त्यार त्यारसव शब्द कोश के आधार पर सही विकल्प चुनकर राइट का निशान कीजिए पहलू शब्द कोश के क्रम में प्रथम आने वाला शब्द चुनिए। चढ़ता कक्षा शब्द के बाद तुरंत आने वाला शब्द क्षमा ज्ञान शब्द के पहले आने वाला शब्द जंगल चौथों शब्द कोश के क्रम मुताबिक सही जोड़ आंगन कागज नान अगियारू निम्नलिखित शब्द को शब्दकोश के क्रम में लिखिए आंगन पेलू बीज क्षणिक तीजु ज्योत चौथु ज्ञाता भाग क्रम अनुसार छठू राष्ट्रीय सातमु सन्मान आठमु हाट त्यार प्रश्न बार निम्नलिखित भावार्थी वाली कव्य लिखिए मैं बेटी हूँ अपना विकास करूंगी मैं दूसरों का सहारा बनूंगी उन्हें आश्रय दूंगी मैं बेटी हूँ तो आ रीतनुसे मैं बेटी हूँ मैं बेटी हूं, मैं तारा बनूंगी तारा बनूंगी सहारा बनूंगी आ काव्य पंक्ति रीतन का लखी बीजू जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी चारों ओर मेरा यश फैलेंगा मैं बेटी हूँ गगन पे चमके चंदा मैं धरती पे चमकूंगी धरती पर चमकूंगी मैं उज्याला करूंगी मैं बेटी हूँ। हूं त्यारे अपनी राय दीजिए बेटे के जन्म पर जो खुशी का माहौल होता है वैसा ही माहौल बेटी के जन्म पर होता है हाँ या ना, क्यों हाँ मेरी राय में बेटे के जन्म जैसा ही खुशी का माहौल बेटी के जन्म पर होना चाहिए क्योंकि बेटी और बेटा दोनों ही भगवान का अनमोल उपहार है आज की दुनिया में बेटियां हर क्षेत्र में सफल हो रही है शिक्षा खेल विज्ञान राजनीति या कला सभी जगह से सभी जगह वे परिवार और देश का नाम रोशन कर रही है वह घर की जिम्मेदारियाँ भी उतनी ही अच्छी तरह निभाती है समाज की प्रगति के लिए दोनों का सम्मान समान सम्मान जरूरी है ઇસીલી બેટી કે જન્મ પર ઉતની ખુશી મનાણી ચાહીએ જેટની બેટે કે જન્મ પર મનાઈ જાતી તો મિત્રો આ હતું આપણું ધોરણ સાત વિષય હિન્દી સ્વાધ્યનપથીના ભાગ નંબર ચારનું આપણે સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોયું મિત્રો આવા જ સોલ્યુશન મેળવવા માટે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ કરો અને આ વિડિયો તમારા મિત્રો સાથે શેર કરો બીજું કે મિત્રો આપણી યુટ્યુબ ચેનલ પર ધોરણ સાતના સ્વાધ્યમપથીના દરેક ભાગના સોલ્યુશન મૂકેલા છે જે તમને મારી યુટ્યુબ ચેનલના પ્લે લિસ્ટમાં મળી જશે અને સ્વધિન પછી ભાગચારના દરેક પાઠના પીડીએફ મેળવવા માટે આપણે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સમાં આપણી શાળા શિક્ષક એપ્લિકેશનની લિંક આપી છે ત્યાંથી તમે એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી અને આ દરેક પાઠની પીડીએફ મેળવી શકો છો